बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर सादिक फैसला की हिंद में हाजिर है। आइए जाने आप अमरूद के बारे में फ़ायदे आप जानते हैं कि अमरूद कब्ज़ को शायद होते हैं। खाने से पहले जो है ये कब्ज़ करते हैं, खाने के बाद खाने से ये कब्ज़ को दूर करते हैं। आंतड़ियों को जो है इंटेस्टाइन को आंतों को साफ़ करते हैं। इसके बीज भी आपके किडनी स्टोन के लिए बहुत अच्छे होते हैं कि आप इसे खा सकते हैं। और इसके एक बहुत बड़ा नुकसान है जो मैं आपको बता दूँ कि आप अमरूद जो है ज़्यादा खाने वाले पेट में हवा गैस जो है अपार पैदा करते हैं। रात के टाइम पे कम खाइए। और जो तरीका आपको अमरूद को जला के राख बना के शहद के अंदर इस्तेमाल करने का जो दिखाया गया है, इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और इसके साथ जो मैंने अपनी खांसी की मेडिसिन बच्चों के लिए बताई है बलगम रेशे के लिए, वो एक्सीलेंट है। और ये टिप्स जो है हमारे लिए एक बहुत ज़्यादा कारआमद है, और इसे आप प्लीज़ ज़रूर इस्तेमाल कीजिएगा। इसके पत्तों के भी बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं, और आपको मैं नेक्स्ट टाइम ज़रूर शेयर करूँगी। मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना प्लीज़ मत भूलिएगा, और अपना ख्याल रखिएगा।